3,000 रुपये बच गया। कैसा काम लगा आपको? बहुत अच्छा। हाँ, एक ही दिन में हमने 1 घंटे में ठीक करके दी। वो भाई ये स्कूटी आसा एक क्या इंजन वो करो इस खोलन स्टार्ट वो करो कोशिश बजाज तुम वो साउंड चीज ज्यादा कामयाब विक्रांत सेम करो चेक पता वन गई बिल्कुल फिट तो वेरिएटर ये अंदर कहीं स्क्रैच लगे योर गुलमुत खराब तो ये नो वेरिएटर मगर ऑरिजिनल फिट गोल लागे तुम तो लागो नई बी लगे सलबस गोल बजाज कस्म तक लगा गोल सेम टू सेम तो लागू गोल अम बचन खरीदार रपस 3,000 आराम से 3,000 बचन आराम से तो साउंड क्या फाइनली ये गो इंजन फिट बॉडी वॉडी गई फिट वह भी स्टार्ट कर ओतान साउंड तो वैन साउंड कजा फर्क ये गई कूज ऑन वो वैन तुम आवाज़ कजा फर्क वो भाई कितना फर्क लगा आपको आवाज़ में? पहले कैसा साउंड था? पहले अच्छा नहीं था, बहुत अच्छा। अब कैसा साउंड है? बहुत अच्छा। अब आपका इसको आपको वन वे खराब थे, आपका 3,000 रुपये बच गया। कैसा काम लगा आपको? बहुत अच्छा। हाँ, एक ही दिन में हमने 1 घंटे में ठीक करके दी। बहुत अच्छा। ठीक है।